कोलकाता में तो बिरयानी और कबाब सबको काफी पसंद है एंड इफ यू वांट टू ट्राई समथिंग न्यू देन यू कैन ट्राई आउट दिस ह्यूज ईरानी मंडी। इसमें आपको मिल जाएगा बिरयानी राइस, होल तंदूरी चिकन, 1 पोटैटो, 2 टाइप्स ऑफ टंगरी कबाब, सुनहरी कबाब, 1 एग, धनिया मुर्ग ग्रेवी, रायता, सैलड एंड 1 तंदूरी रोटी। एंड द बेस्ट पार्ट इज कि ये प्लेटर आप 2 लोग शेयर करके खा सकते हो एट जस्ट ₹649। डू नॉट मिस द रिफ्रेशिंग मॉकटेल्स। दिस इज द गज़ीबो located in Park Street and बाकी डिटेल्स कैप्शन में पढ़ लेना।